एक मुर्गा था, नाम था चिकन सिंह। हर सुबह सबको जगाने का काम करता था, लेकिन एक दिन अलार्म ऐप ने उसकी नौकरी छीन ली। गुस्से में मुर्गा मोबाइल स्टोर गया और बोला, भाई मेरे खिलाफ साजिश मत करो। मोबाइल बोला, भौंकता नहीं, बजता हूँ। मुर्गा ताव में आकर फोन को चोंच मारने लगा। तभी पुलिस आई। क्या हो रहा है यहाँ? मुर्गा बोला, सर ये फोन मेरा रोजगार खा गया। पुलिस ने कहा, तो अब से तुम वॉइस नोट बन जाओ।